Hello everyone, welcome back to our channel. That is @always high on running underscore VJ. लास्ट हमने रनिंग करी थी ट्यूसडे को, फिर हमें हो गया फीवर। वेडनेसडे और थर्सडे 2 दिन कंप्लीट रेस्ट था। रेस्ट क्या था, हिम्मत ही नहीं थी रनिंग करने की, बॉडी बिल्कुल टायर्ड थी, टूटी हुई थी। अभी भी आवाज़ से पता लग रहा होगा थ्रोट थोड़ा हैवी है, बट आज से रनिंग शुरू कर रहे हैं क्योंकि अब 2 दिन वेस्ट हो गए ट्रेनिंग के, ज़्यादा दिन और वेस्ट नहीं कर सकते। तो आज रनिंग करके देखते हैं कैसी हालत होती है, लंग्स सपोर्ट पूरे अच्छे से करते हैं नहीं करते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है ऐसा कि थोड़ी सी हमारी जो भी लंग्स है वो कैपेसिटी कम वही होगी। तो पहले आज रनिंग करके ट्राई करते हैं कि क्या हाल चाल है, फिर उसके बाद प्लान करेंगे कि आगे संडे को लॉन्ग रन करनी है कि नहीं करनी है। तो अभी गाइस 7 किलोमीटर्स हुए हैं और टाइम लगा है मेरे को 1 घंटे 3 मिनट। इसके अंदर 70% वॉकिंग ही है। बस प्लस पॉइंट यही है कि लास्ट के 2-3 किलोमीटर्स अच्छे से प्रॉपर रन किए हैं, थोड़ा उससे कॉन्फिडेंस आया है। तो कल सुबह फिर ट्राई करते हैं। ठीक है, मतलब जिस हिसाब से आज कंडीशन है 1-2 दिन के अंदर कंप्लीट इम्प्रूवमेंट हो जाएगी। तो संडे की लॉन्ग रन अब कल डिसाइड करेंगे सैटरडे को कि कर सकते हैं या नहीं कर सकते। जब तक के लिए बाय।